दोस्तों, आज मुझे अपना टर्बो ट्रक प्याज मंडी लेकर जाना था और मुझे आधे घंटे में ही वहां पहुंचना था। इसलिए मैं जल्दी जल्दी ट्रक लेकर निकल पड़ा। तभी रास्ते में पुलिस की गाड़ी आ जाती है। मैं पुलिस की गाड़ी के पास जाता हूं तो वे कहते हैं कि यहाँ टर्बो ट्रक चलाना अलाउड नहीं है। इसी चक्कर में मेरा 500 रुपये का चालान काट देते हैं। दोस्तों, उस समय तो मुझे लगा कि मेरी किस्मत ही खराब है। थोड़ी दूर ट्रक लेकर आगे जाता हूं तो मेरी किस्मत और खराब हो जाती है, क्योंकि वहां बहुत बड़ा जाम लगा होता है। लग रहा था कि 1-2 घंटे यही निकल जाएंगे। इसलिए मैं थोड़ा ओवरटेक करके किसी तरह वहां से निकल जाता हूँ। थोड़ी देर बाद अचानक बारिश शुरू हो जाती है और ट्रक में भी पानी भरने लगता है। दोस्तों, आज तो मेरा दिन ही खराब चल रहा था, लेकिन थोड़ी ही देर में मैं प्याज मंडी पहुंच जाता हूं और अपना ट्रक वहां लगाकर खड़ा कर देता हूं।